फाइनली मैं लेने जा रहा हूँ। यस बेटा, हमारा आशीर्वाद हमेशा तेरे साथ है। जा और जाके ना पटाखे कर दे कुड़ी दे। ओए अच्छे से ना चिक्के निकालनी है तूने उसकी। एहे रहा नहीं जाता। ओ सुन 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 सुन, ये चॉकलेट कॉन्डम लेकर जा। मैंने ना पूजा से पूछ लिया था, उसको चॉकलेट बहुत पसंद है। जा लग जा मेरे शेर। थैंक यू मम, थैंक यू। 1 hour later. पर थैंक यू सो मच फॉर गाइडेंस। एक एक पोजीशन पे मैंने आपको और मम्मी को याद किया। और हाँ मम्मी, पूजा ने आपको चॉकलेट कॉन्डम के लिए थैंक्स बोला है। पापा एक बात पूछनी थी आपसे। हाँ बोलो बेटा बिंदास। ये करवाने के बाद एक गांड का दर्द कब जाएगा? भगवान। सर, ऑरेंज जूस। No thanks. टी, कॉफी, No thanks. लाइम वाटर, Ma'am, I'm good. Thank you. मिल्क। बताता हूँ आपको। 10 seconds later. बस हवा निकल गई। बोली सर अब्दुल भाई को बुलाओ ना प्लीज। क्यों बबीता जी, क्या हुआ? जीजा जी वो एक्चुअली मेरे घर का ट्यूबलाइट खराब हो गया तो इसलिए मैं अब्दुल भाई को बुला रही हूँ। तो जेठा अंकल आप ही बबीता आंटी की ट्यूबलाइट ठीक कर दो ना। वे मेरा तोला नहीं आया तोला, वे मेरा तोला नहीं आया तोला, वे मेरा तोला नहीं आया तोला, वे मेरा तोला नहीं आया तोला। और अब भी खेल है खेले, रोज लगावे मेले। भाई मसाज तो करने दे भाई। हो गया आई थिंक इतना काफी है। सही कर इसको चेक कर दूं मैं। पकड़ भाई, इतना मोटा पकड़ने की आदत है। समझ रहे हो? समझ रहे हो? रुको जरा, सबर करो। पकड़ भाई, इतना मोटा पकड़ने की आदत है। डाल ले आदत। एहे रहा नहीं। कहाँ हो? ये पानी कहाँ से गिर रहा है? पागल के बच्चे वॉशरूम में। अकेले अकेले क्या कर रही है? तू लोगों के साथ जाता है क्या वॉशरूम अकेले अकेले? बेवकूफ। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। गजब बेइज्जती। मेरा तोला नहीं आया तोला, वे मेरा तोला नहीं आया तोला। और अब भी खेल है खेले। रोइए मत, बिल्कुल मत रोइए, कोई टेंशन नहीं है। टीवी चला दो फुल वॉल्यूम पर। अरे मजा आएगा ना भिड़ो। सोनी बड़ी लागी दी बजान कुड़ी। दुल्हन मम्मी जी आप आइए ना अंदर आइए। ए अभ्यस, ये टीवी का है इतना जोर से चला के रखे हो? हैं? ए बेटा अब शादी हो गया है, टीवी से आगे चलो, बीबी बढ़ो, उसका ख्याल रखा करो। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अच्छा हम जा रहे हैं। सुनो, कमरा में से आवाज आना चाहिए।